अस्सलाम वालेकुम पाक व्हीलर्स। आज हम आपके साथ हाजिर है एक और प्रोडक्ट शो केस में, जो कि एक इमरजेंसी और SOS टूल किट है, जो कि बड़ी यूज़फुल किट है। हम मज़ीद इस पर टाइम नहीं वेस्ट करते, हम आपको फ़ौरन किट की तरफ लेकर चलते हैं ताकि हम आपको इसके बारे में एक्सप्लेन कर सकें। ये SOS किट है और ये एक प्लास्टिक ब्रीफ केस पैकिंग में आती है साथ में, और ये इसके लॉक्स हैं ताकि आप इसको ईजिली अपनी ट्रंक स्पेस में और अपने साथ कैरी भी कर सकते हैं। किट को हम डिसअसेंबल करना शुरू करते हैं। इस किट के अंदर बेसिकली आपको दो चीज़ें बड़ी मेन नज़र आएंगी। ये बेसिकली हमारा जंप स्टार्टर मॉडल है, और इस मॉडल के साथ ये तकरीबन हमारा जो है 600 एम्पेयर का वोल्टेज की कैपेसिटी रखता है। पीक करंट इसका 3000 साइकिल्स इसकी लाइफ है, और इसकी तकरीबन 50,800 mAh बैटरी कैपेसिटी है। किट बड़ी खूबसूरत है, हैंडी टूल है जो कि रिचार्जेबल है। इसके साथ इसका अपना चार्जर आता है और ब्रिक पिन का, वो यहाँ पे लग के चार्ज कर देता है। और मज़ीद इसके साथ 2 USB स्लॉट्स हैं, आप इसके साथ अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। किट के अंदर ही सारी मोबाइल केबल्स और जो रिक्वायर्ड हैं वो सारी इसके अंदर है। ये USB है, इसके अंदर एंड्रॉयड है, एप्पल है, और ओल्ड जो आईपॉड्स हैं उसके चार्जर्स इसके अंदर अवेलेबल हैं। टूल किट को ऑन करते हैं। टूल किट बेसिकली इसके साथ एक SOS इमरजेंसी लाइट है जिसको मैं ऑन कर देता हूँ। ये इसके साथ टॉर्च लाइट आती है जिसके वेरिएबल फंक्शंस हैं। अगर हम इसको ऑफ करके 2 क्लिक के ऊपर ऑन करते हैं तो ये पुलिस फ्लैश लाइट दे देती है। लाइक आपको मैं बताता चलूँ कि फॉर एग्जांपल अगर आप किसी अंधेरे में या किसी ऐसी जगह पे आपकी गाड़ी ब्रेक डाउन कर चुकी है और आप अनसेफ फील कर रहे हैं, तो आप ये लाइट ऑन करके गाड़ी के ऊपर रख सकते हैं, जिससे क्लियरली जो है पता लग जाएगा दूर से कि कोई SOS इमरजेंसी चल रही है। एक और फीचर इसके साथ शामिल है, ये इसका ग्लास ब्रेकर है। फॉर एग्जांपल आपकी गाड़ी लॉक हो गई है या आपको मतलब इमरजेंसी केस में शीशा तोड़ना पड़ता है, तो बेसिकली ये इस तरह से ग्लास पे यूज़ होता है जिससे आप ग्लास तोड़ सकते हैं। ये इसका ग्लास ब्रेकर और ये काफ़ी मजबूत है, आप ये इसके साथ तोड़ सकते हैं। एंड द लास्ट वन, इसके अंदर एक बेसिकली बारीक कटर आता है जो कि काफ़ी शार्प एज रखता है। फॉर एग्जांपल आपको कोई चीज़ काटनी है या कोई इन केस ऑफ इमरजेंसी आपकी सीट बेल्ट फंस जाती है, तो आप इसको बेल्ट पे रख के यहाँ से इसको स्लाइड करेंगे तो ये कटर के थ्रू कट जाएगा। मैं इसको क्लोजअप व्यू दे देता हूँ। किट के मेन फंक्शंस पे चलते हैं। इसके साथ मज़ीद इसका ये कनेक्टर अडॉप्टर है जो कि इसके अंदर कनेक्ट हो जाएगा। ये बाद में आपको इसके बारे में एक्सप्लेन करता हूँ। ये इसके कुछ अडॉप्टर्स हैं जो कि आप इसके साथ अपने लैपटॉप को भी बैकअप पे चार्जिंग दे सकते हैं वाया USB। ये सॉकेट्स उसमें लग जाएंगे और फर्दर आगे ये लैपटॉप वगैरह के साथ आप इसको यूज़ कर सकते हैं। किट के अंदर एक एयर कंप्रेसर है और जो कि मैं आपको इसके साथ एक्सप्लेन करता हूँ। ये इसका बेसिकली सॉकेट है जो कि रबर के साथ है। ये वाटर प्रूफ है ताकि इस पर पानी वगैरह ना आ जाए। किट को आप सिंपली इसके बाय फेस मैच करेंगे और ये इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। हम आपको अब लेके चलते हैं एक लाइव डेमो की तरफ। लाइव डेमो में आपको शेयर करता हूँ कि फॉर एग्जांपल अगर एक गाड़ी ब्रेक डाउन हो गई है तो इसको कैसे जंप स्टार्ट करता है। हमने व्यूअर्स आपके नॉलेज के लिए हमने इस गाड़ी की बैटरी के टर्मिनल्स डिस्कनेक्ट कर दिए हुए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, रेड के साथ रेड है, ब्लैक के साथ ब्लैक है। आपने सिंपली इसको टर्न ऑन करना है, एक पावर का बटन देना है तो इसकी लाइट्स ऑन हो जाएंगी, मीन इट्स एक्टिवेटेड नाउ। आप ब्लैक को ब्लैक टर्मिनल पे लगा देंगे और रेड को रेड टर्मिनल पे। आपने इसमें सेफ्टी मेजरमेंट्स का ख्याल रखना है कि ये कहीं और टच ना हो। अब ये इस वक्त कनेक्टेड है, हमारे बैटरी टर्मिनल्स डिसकनेक्टेड है। मैं इस गाड़ी को सेल्फ देने लगा हूँ ताकि आप देख सकें कि ये स्टार्ट हो जाएगी। तो व्यूअर्स हमारी गाड़ी जंप स्टार्ट हो चुकी है। आप देख सकते हैं गाड़ी का इंजन स्टार्ट है। मैंने इसके RPM थोड़े कम रखे हैं ताकि आपको इंजन स्टॉल नज़र आ जाए। तो ये गाड़ी बेसिकली इजीली जंप स्टार्ट कर देता है और इट्स टोटली सेफ टू रिमूव। कुछ लोगों को होता है कि यार करंट ना लग जाए, कहीं ये ना करे, पानी से ना हो, तो ये प्लास्टिक से इसके ऊपर करंट नहीं आ सकता, तो आप इसके बाद इसको सिंपली रिमूव कर दें। आप पूछेंगे कि ये कितनी दफ़ा गाड़ी जंप स्टार्ट कर देता है, तो मैं आपको एक दफ़ा फिर दिखा देता हूँ। हम इसको 2 से 3 सेल्फ देंगे ताकि हमें वीडियो में नज़र आ जाए। ये एक फुल चार्ज जंप स्टार्टर जो है तकरीबन एक स्टैंडर्ड गाड़ी, नॉट ओनली अ हैचबैक, एक सेडान गाड़ी को तकरीबन 5 से 6 दफ़ा जंप स्टार्ट कर सकता है। अभी हमने इसको दोबारा कनेक्ट कर दिया है, गाड़ी बंद है। हम इसको 2 से 3 क्लिक्स और देंगे। फर्स्ट वन, सेकेंड वन एंड द थर्ड वन। तो बेसिकली जंप स्टार्ट का प्रोसेस आप देख सकते हैं कि आप 3 से 4 क्लिक्स में बड़ा इजीली इस गाड़ी को जंप स्टार्ट कर सकते हैं। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कंप्रेसर के बारे में, जो कि इस किट का एक पार्ट है।
तो व्यूअर्स, जैसा कि मैंने आपको बताया एयर कंप्रेसर आप देख सकते हैं कि इसका एक सिंगल पाइप आपके टायर वेल्व में चला जाता है, और इसकी पावर कनेक्टिविटी का इसका जो सॉकेट है वो जंप स्टार्टर वाला है, वो मैंने इसके अंदर ऑलरेडी डाल चुका हूँ। तो इसकी क्योंकि ऑन है, और इफ़ इन केस ऑफ इमरजेंसी आपका टायर बैठ जाता है, आपके पास स्पेयर टायर नहीं है, तो आप सिंपली इसको इसके साथ कनेक्ट करके आप इसमें हवा भर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि ये प्रेशर इसका स्टार्ट हो गया। इसके ऊपर गेज मीटर है जो कि आपकी रीडिंग के हिसाब से आपको गेज भी बता देगा कि कितनी प्रेशर हवा हो चुकी है। तो व्यूअर्स, ये प्रोडक्ट एक बहुत अच्छा हैंडी और सेफ्टी टूल है जो कि आपकी गाड़ी में फॉर श्योर होना चाहिए। इससे आप अपने इन्फ्लेटेड टायर्स को भी रीफिल कर सकते हैं। इन केस ऑफ इमरजेंसी आप इसके साथ गाड़ी जंप स्टार्ट कर सकते हैं। तो अभी इस प्रोडक्ट को घर बैठे हासिल करें, और हमारी सेल प्रमोशन के अंदर आप इसको विद फ्री ऑफ डिलीवरी हासिल कर सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आपके साथ फिर हाजिर होंगे एक और प्रोडक्ट शोकेस के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।